सूखी खांसी के लिए डॉक्टर द्वारा अनुमोदित 9 घरेलू उपचार। सूखी खांसी के लिए सर्वोत्तम घरेलू उपचार। 1. गर्म तरल पदार्थ। यदि आप सूखी खांसी से पीड़ित हैं, तो हाइड्रेटेड रहना महत्वपूर्ण है। इस दौरान गर्म तरल पदार्थ जैसे हर्बल चाय, गर्म पानी और साफ शोरबा आरामदायक होते हैं। वे गले में खराश और खांसी के लक्षणों को कम करने में मदद करते हैं। इसके अलावा, इससे सूखी खांसी से तुरंत राहत मिलती है। यदि आपको 1 सप्ताह के बाद भी स्थिति में कोई सुधार नहीं दिखता है, तो यह इंगित करता है कि आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करने की आवश्यकता है। 2. भाप। भाप नाक गुहा में वायुमार्ग को आराम और चिकनाई देती है, इसलिए ये सूखी खांसी में राहत देता है और वायुमार्ग की सूजन से लड़ने में भी सहायक होता है। 3. हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध सूखी खांसी के लिए विश्वसनीय घरेलू उपचारों में से एक है। देखिए, हल्दी को एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी के रूप में जाना जाता है, जो संक्रमण के इलाज में मदद करता है। संयोजन राहत लाता है। ये घरेलू नुस्खा बहुत गुणकारी है और इसे गोल्डन मिल्क के नाम से भी जाना जाता है। बहुत से लोग सूखी खांसी और गले की अन्य बीमारियों के लिए पारंपरिक इलाज के रूप में इसका उपयोग कर रहे हैं। 4. शहद। सूखी खांसी से राहत पाने के लिए शहद का प्रयोग करें। ये कई अलग अलग घरेलू उपचारों का एक अभिन्न अंग है। इसके अलावा, कुट्टू का शहद ओटीसी दवाओं की तुलना में अधिक प्रभावी है। हालांकि 12 महीने से कम उम्र के बच्चों के लिए शहद की सलाह नहीं दी जाती है। ये जानना महत्वपूर्ण है कि शहद में सूजनरोधी गुण होते हैं जो गले को आराम देने में मदद करते हैं। शहद के बारे में सबसे अच्छी बात यह है कि इसका सेवन विभिन्न तरीकों से किया जा सकता है, जैसे कि गर्म दूध या पानी में 1 चम्मच मिलाकर या सिर्फ 1 चम्मच शहद मिलाकर। 5. मसाला चाय। मसाला चाय सूखी खांसी के घरेलू उपचारों में से एक है। भारतीय घरों में इसका प्रयोग काफी समय से किया जा रहा है। आप इसमें काली मिर्च, दालचीनी पाउडर, इलायची और लौंग का पैक भी मिला सकते हैं, क्योंकि यह सूखी खांसी से भी राहत देता है। गले में जलन को शांत करने के अलावा, इलायची और लौंग की एंटीऑक्सीडेंट गुणवत्ता विषाक्त पदार्थों को बेअसर करने में मदद करती है। 6. अदरक। अदरक के सुप्रसिद्ध सूजनरोधी गुण वायुमार्ग की परतों को खोलने में मदद करते हैं। इसका तात्पर्य यह है कि ताज़ा अदरक सूखी खांसी के घरेलू उपचार में एक प्रभावी तत्व है। सूखी खांसी से राहत पाने के लिए मरीज सीधे अदरक के ताजे टुकड़ों पर थोड़ा सा नमक छिड़ककर चबा सकते हैं। दूसरा तरीका है अदरक की चाय, जिसमें थोड़ा सा शहद मिलाया जाए। 7. तुलसी या पवित्र तुलसी। तुलसी अपने औषधीय गुणों के लिए लोकप्रिय है और इसमें एंटीसेप्टिक और एनाल्जेसिक गुण होते हैं। ये रोग प्रतिरोधक क्षमता और ऊर्जा बढ़ाने में भी सहायक है। आप इसमें तुलसी की पत्तियों को मिलाकर चाय बना सकते हैं। 8. मार्शमेलो रूट। मार्शमेलो जड़ एक जड़ी बूटी है और खांसी और गले की खराश के इलाज में उपयोगी है। इसमें मौजूद उच्च श्लेष्मा सामग्री के कारण ये खांसी के कारण होने वाली जलन को कम करने में मदद करता है। एक अध्ययन से पता चला है कि हर्बल कफ सिरप, जिसमें मार्शमेलो रूट होता है, सामान्य सर्दी और श्वसन पथ के संक्रमण से होने वाली खांसी से राहत देता है। 9. नमक पानी के गरारे करें। हमने सबसे अच्छे और आसान को आखिरी के लिए बचाकर रखा है। नमक के पानी से गरारे करना एक सरल उपाय है और गले में खराश और खांसी का सबसे प्रभावी उपचार है। आधा चम्मच नमक लें और इसे 1 कप गर्म पानी में घुलने तक डालें। घोल को ठंडा होने दें और इससे गरारे करें। हर दिन कई बार उपाय करने से सुधार होता है। ध्यान दें, बच्चों को नमक का पानी देने से बचें, क्योंकि वे ठीक से गरारे नहीं कर पाते हैं और इसे निगलना हानिकारक हो सकता है।